हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे सिरप की जिसका इस्तेमाल करके आप अपने छोटे बच्चों के खांसी, सर्दी, जुकाम या फिर मौसम से हुए एलर्जी को दूर कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आज हम बात करने वाले हैं सेट्रिजिन सिरप के बारे में। गाइस, ये सेट्रिजिन सिरप जो आप देख पा रहे होंगे, इसके कॉम्बिनेशन के बारे में अगर हम बात करें तो इसमें आपको सेट्रिजिन तथा डाईहाइड्रोक्लोराइड देखने को मिल जाता है। इसका यूज छोटे बच्चों में हो रहे एलर्जी, मौसम की परिवर्तन की वजह से जब उन्हें छींक आने लगती है, इन सभी को दूर करने के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। गाइस, इसके प्राइस के बारे में बात करें आपको तो ये आपको मार्केट में 42 रुपीज़ पे अप्रॉक्सीमेटली देखने को मिल जाता है और इसे एल्डर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है।